बांसको कस्बा स्थित विद्युत ग्रिड के पीछे शमशान घाट स्थल पर टीन सेट नहीं होने से बारिश के दिनों में खुले में दाह संस्कार करने को मजबूर होना पड़ता है, जिसके चलते परेशानी का सामना उठाना पड़ रहा है। बुधवार को भी बारिश के बीच खुले में दाह संस्कार किया, जिसके चलते काफी परेशानी उठानी पड़ी। सरपंच सुमन शर्मा ने बताया कि टीन शेड लगवाने के लिए प्रस्ताव भिजवा दिया गया है। पंचायत समिति से स्वीकृति मिलते ही जल्द ही कार्य शुरू करवा दिया जाएगा।